हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? ठीक हो, खुश हो, परेशान तो नहीं हो? ये देखो, मैंने वादा दिया था ना कि दोबारा स्नो होगी ना तो फिर मैं वीडियो बनाऊंगी। ये जस्ट अभी स्टार्ट हुई है और देखो, पिछली दफ़ा जो है ना वो इतनी कोई ज़्यादा नहीं थी। अभी तो 8 इंच कह रहे हैं। देखो पता नहीं अब ज़्यादा होती है कि नहीं। देखें अगर नजर आ रही है, आप लोगों को नजर आ रही है? वीरान दरख्त और तिरछी स्नो। वो देखें, सो ब्यूटीफुल। स्नो देख के तो वैसे ही मैं ना पागल हो जाती हूँ। सबका यही हाल है। गाड़ियों के ऊपर जो है ना वो स्टे कर रही है। देखिए
Thank you.